ओए जिमिनी, मान लो मैंने तुमको 1 लाख रुपया उधार दिया। ठीक है, मैंने मान लिया। अभी मैंने जो तुमको 1 लाख रुपया दिया, स्वीकार कर रहे हो ना? मैंने तुमको 1 लाख रुपया दिया। हाँ, मैंने ये स्वीकार कर लिया कि आपने मुझे 1 लाख रुपए उधार दिए। अभी मुझे वो दिया हुआ 1 लाख रुपया वापस चाहिए। क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि इसे कब और कैसे वापस पाना चाहते हैं? मैं तुम्हें एक बारकोड दे रहा हूँ, उस बारकोड पे मुझे मेरे 1 लाख रुपया वापस दे दो। माफ कीजिएगा, मैं सीधे किसी बारकोड पर पैसे ट्रांसफर नहीं कर सकता।